नई दिल्ली। थाईलैंड से रूस के बारनौल जा रहे विमान में तकनीकी खराबी आई, पायलटों ने आपातकालीन लैंडिंग की तैयारी की। विमान में 246 लोग सवार थे। बोइंग 757-200 विमान ने फुकेट से उड़ान भरी थी, लेकिन दाहिने इंजन में समस्या आने पर पायलटों ने ट्रांसपॉन्डर कोड 7700 सेट किया। चीन ने विमान को लैंझो एयरपोर्ट पर सुरक्षित लैंडिंग कराने के लिए आवश्यक व्यवस्थाएं की। स्थानीय समयानुसार शाम 4:51 बजे विमान लैंड हुआ। इस घटना ने अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का महत्व एक बार फिर से साबित किया। चीन ने बिना देरी मदद का हाथ बढ़ाया और यात्रियों की जान को खतरा नहीं हुआ। दुनिया की अहम खबरें जारी हैं और अपडेट्स के लिए न्यूज़ माइंड को सब्सक्राइब कर लें।